नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम गजेंद्र विश्वकर्मा है और मैं तिली बागराज वार्ड सागर मध्य प्रदेश का रहने वाला हूं। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि मैंने यह एक वाटर अलार्म बनाया है जो कि पानी को बर्बादी को आसानी से रोकता है। और मैंने वाटर अलार्म बनाने में जिन भी चीज़ों का उपयोग किया है वह हमें बाज़ार में आसानी से मिल जाती हैं। 9 वोल्ट की बैटरी कनेक्टर, LED बल्ब, इंडिकेटर बजर, स्विच, एल्युमिनियम फॉयल। इसका उपयोग फ्लैश डोर बनाने में किया जाता है। आप देख सकते हैं मैंने इन चीज़ों का उपयोग किया है दोस्तों। स्विच, बैटरी कनेक्टर, LED बल्ब, कॉपर वायर, इंडिकेटर बजर, स्क्रू। यह दोस्तों एक एल्युमिनियम फॉयल से और प्लास्टिक की खाली बोतल। यहाँ पर दोस्तों मैंने इसमें साधारण सी एक लकड़ी का उपयोग किया है। यहाँ भी लकड़ी का उपयोग किया गया है दोस्तों, आप देख सकते हैं। आइए दोस्तों देखते हैं यह काम कैसे करता है। इससे पानी की बर्बादी को आसानी से रोका जा सकता है। इंडिकेटर बाल्टी, जैसे ही ये बाल्टी भरेगी ये आपको सूचित कर देगा। वाटर अलार्म, पानी की बर्बादी को आसानी से रोका जा सकता है दोस्तों। देखें दोस्तों, जैसे ही बाल्टी भरी, अलार्म ने अपना काम करना चालू कर दिया। इसे बड़ी ही आसानी के तरीके से बनाया जा सकता है।